ये एक ऐसा मेंढक है जिसे अक्सर आदिवासी पकड़ते हैं, क्योंकि इस सुनहरे मेंढक की खाल से एक जहर निकलता है बेट्राकोटॉक्सिन, जिसका पूरी दुनिया में कोई इलाज नहीं। इसीलिए आदिवासी शिकारी इस मेंढक की खाल के ऊपर अपने लकड़ी के डांट को बड़े ही ध्यान से रगड़कर उसे जहरीला बना लेते हैं, क्योंकि एक बार जहर लगने के बाद डांट 2 साल तक जहरीला रहता है। और फिर इसके इस्तेमाल से वो लोग जंगल में बंदर जैसे जानवरों का शिकार करते हैं, जो सिर्फ एक डांट लगते ही इंस्टेंटली खुदा को प्यारे हो